sentando no meu peru. Ai, que mulher gostosa, toma no cu. Então vem fumar maconha sentando no meu peru. Viciada em balão, só de whisky é de रख रहे हैं वीडियो डालता हूँ ना मैं अभी अभी तीन दिन में एक वीडियो डालता हूँ। एक वीडियो पड़ा है वो आज रात को डाल दूंगा। वो M2 फोन में कितने व्यूज आए? 42 रात को खेल रहे थे हम लोग हमको फोन था होंडा हमको बनाना और इधर से हम लोग अबे वीरन चिकन डिनर डालते हैं ग्रुप पे एक एक दो दो की का चिकन डिनर रहता है। देखना वीरन बोलता है लास्ट थर्ड लास्ट गेम का वीरन बोलता है फिर हम लोग पे रश हुआ मैं और गौतम बचा तो गौतम ने एक को ले लिया मैं M2 फोन लेकर घुसा अंदर गौतम नॉक हो गया था एक को लिया फिर दूसरे को चला M2 फोन में चार जन आ जाए ना तो भी मज़ा आ जाए और S12 के बाद DP भी अच्छा है स्टेबल के लिए पर क्रोज रेंज के लिए अच्छा नहीं है DP। क्रोज रेंज में बेकार है आ जाता है DP को सब लोग खा जाते हैं क्रोज रेंज में खा जाता है। कपड़े बहुत भाव भी दे कपड़े एक नंबर दिखते ना घंटा ये बैटमैन वाले टाइम लग गया कपड़े नहीं मिला मेरे को इसमें वीरन का कल मिल जाएगा इसके दिन में पर वो बैटमैन वाला लेगा चुपचाप जैसा बनता है ये अच्छा है बनता है कपड़ा वो बैटमैन वाला इससे ज़्यादा अच्छा है। मैं तेरा भाई अरे माँ को ये बंदा अभी क्या मेरे कंटेंट गायब हो गए किधर है बंदे उसमें मैं हूँ लगा घर से और वो कसम से चूतिया प्रो प्लेयर के साथ तुलना अपन खेल सकते ये जो मार्क करो जो सऊदी खेलना करना है अरे गन तो तुमने कहीं तो तू मैंने खाली एक मिनी मड़ी बगी दुकान को फायर मिलिट्री सेफ्टी ऐप इंस्टॉल करके तो पूछी अलवाना था क्या मारे ये रहा रेफरेंस एंड ऑर्डर हां तो जा तू पूछी जान फॉलो जा कोई ना देख ले तो क्या जाओगे किधर मेरा उसको उतर डाला बीच में मत घुसना ओ प्लेयर मिलेला उधर दे नहीं अबे पहला ने जाऊ तसे बाटली बची छोड़ दे पहला ने जाऊ तसे छोड़ दे बाटली छोड़ दे गन नहीं मिला मेरे को शॉट मैं बस UMP ले ले जा पर ऊपर तो गई हमारा ऊपर दूसरी बार में छोड़ी मैं बात तेज हो गया अंदर सुआवर ये बंदा किधर मास्टर ये 210 वाला खाना है सारा ऊपर बंद हो जाए हां तो जा संभालिए भाई बंद पटेली लाइव एमपी तो नहीं ये आ जा हां लाइव ड्रॉप किया है अबे इधर इंडिया पहुंचा इधर है गोली के साथ ड्रॉप किया Enemies ahead. ठंडा ना हो जाए इधर मारा ऊपर तेरे नीचे मारा एक हाँ ऊपर मार ओ भाई कहाँ से नीचे के आ रहे रख ले तो आज होने ना बाटली बैकअप लोगों को आज साइड की 3 वेयर साइड 305 साइड ऑलमोस्ट 295 टू 85 हेल्थ किट है ये सामने से कंटेनर से आ रहे थे हां मैं देखा हेल्थ किट है ये बाटली हेल्थ किट छे आले आ रहे 3 वेयर ले कंटेनर मिल गया रेंज आया मेरे को दोनों या मारू दिलो पड़ ले तू लौड़ू भाई बंदा है सारी पार्टी गई
गोली नहीं है, मेरा गोली खत्म हो गया, एक और आया मेरा गोली खत्म हो गया अभी। भी ओपी भाई क्लोज रेंज को लेने का कुछ नहीं भाई गोली देख देख, तू देख, अभी मेरे को गोली नहीं है। भाई क्या यार ये आज क्या करे यार ड्रॉपर बनना है क्या क्या क्या? ड्रॉपर बनना चल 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 अभी। वो आ गया ना वाले एनिमीज अहेड भाई आपड़ा वाला मजा आ गया लूटू के लोग ना ना ना, तो मतलब लोगों को ध्यान रखे दे ओके ओके स्मोक करू जो चले इधर आ तो सही। बाटली तुझे ड्रॉप में जो मेरे को एक का किल नहीं मिला। बीजू शूट है, AW मन है। हाँ लेवा दे भाई मेरे से काई नहीं ले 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 काई नहीं काई नहीं ले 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 बंदे आ ले। रहे बंदे आ रहे बंदे आ रहे बंदे आ रहे पिक किधर से ले रहे? वही से वेयर हाउस से कौन से वेयर हाउस? वही सामने वाला ये 330 वाला। हाँ, गोली दे गोली कौन लिया गोली देख ले भाई, 13 गोली है मेरे। I got supplies. ये ले अंजन ले हो हाँ आया जो बंदा है अच्छा आया बंदूक को मार को अरे सू भाई सू बंदो जा ये ऊपर UMP नहीं गोली लेवा दो ना मनु, बस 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 बस। अरे बंदे ने बोला कितनी बार दिया बड़ा ही बंदो ना थी वो भाई कार 98। ऊपर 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 टावर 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 एक ना એટલે ઉપર टोका टोका यहाँ टोका यहाँ टोका टोका सेफ रे, टोका सेफ रे। अरे सेफ अबे साथे तो क्या दूर थी 50-60 मीटर दूर अरे पण म्हणजे भाई 50-60 मीटर बाद मला रिवाइव देता आवा म्हणजे तू एनिमी ना सारा हाँ तू ये तो जो भाई तने तने रिवाइव करा आवा म्हणजे ना काही नाही बंदे पर रश कर लेते ना ऊपर टावर से क्या थी पड़ी यार ऊपर જ दिन પડી લગભગ ટાવર પર अबे तने आखो स्क्वॉड रश कर ले ना આટલા દૂર એટલે हां इकडे मिनी फोडी ना हाँ 8x है, 8x है मेरे पास, मिनी 14 मिनी 14 हाँ मिनी 14 है, 8x काय काय गंजे ये टावर से ही ये है 8 टावर છે આપડા ઉપર हाँ ये वाले टावर हां એમાંથી જ પડી મને नहीं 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 पाछड़ वाला टावर Enemies ahead. एक एक बंदा स्पॉट किया क्या नीचे उतर रहा है ओ हाँ नीचे उतरे जो એ રસ કર્યો એ બંદા ये बाटली एटेक ले आले बाटले यहाँ ठीक है, यहाँ ठीक है। બંદો બંદો अंदर आओ अंदर आओ अंदर आओ अंदर आओ, तू अंदर आओ माकर आया अंदर आओ ये लोग का टावर वाला मार के, टावर वाला मार। ले आओ अरे बंदा क्या बंदा आवे छे जाती टावर पर मारे छे तो પછી लूट ले टावर वाले उतर गए। हाँ उतर गए वो लोग उतर गए खाली एटेक ड्रॉप મારી પાસે પણ એટેક हाँ चल अभी दिला जल्दी दे તું હશે તો ભાઈ આગે करिए बाटली तू क्लियर शॉट ले सके जो या ऊंची जाती क्लियर शॉट अरे पाछड़ वाला टावर नॉक नॉक टावर वाला नॉक। कहाँ पे कौन सा ये रहा देख मेरे सामने, बट मर गया देख, मार्क कर रहा हूँ वो वाला। Enemies ahead. उधर माँ भी है, कहाँ? ये वाले भी है, देख ये वाले पे भी है शॉट भी ये वो वाला नीचे आ गया, वो वाला Enemies वो ahead. नीचे आया उसको देखा मैं बात आजा रश करेंगे धीरे धीरे एक और बंदा शायद अरे ऊपर અહીંયા આજો અહીંયા नेट फेंक रहा हूँ। अरे उसको रिवाइव देने जा रहा है बाटली क्लियर शॉट है तो देना હજી હું અહીંયા વેરાઉસમાં अरे यार लेने आने अबे यार भाई लेना Enemies ahead. रिवाइव दे जो ओपन है एकदम ओपन है किधर है? કઈ સાઈડ છે મારો દેખા मेरे को भी नहीं दिख रहा अबे भाई। आ वालो यार Enemies ahead. खादी शॉट था अटैक से यार आराम से उठ जाएगा अरे ये देख किधर है? मेरे को दिख- मर ही गया कौन एक। सा देख रहा है कौन सा वाला? मार्क कौन सा किया था मैंने वो ही ऊपर वाला। कौन सा वाला दूसरी बार मार्क किया मैंने हाँ, उधर ही है उसके बाजू वाले टू 85 वाला टावर Enemies ahead. अरे ओपन जे भाई मारी सके ઓપન એ આ કાળું કાળું છે અહીં જાગે ટેબલ ઉપર સહી જે ફોન વર્ટિકલ ચલા છે ધન્યવાદ चल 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 चल। अरे भाई दो बंदे मेरे पे पीक लेके बैठे मैंने मारने बाटली बे त्रण बंदा जते यार कल तू दे देते नेक्स्ट शॉट આ ઉપર જ જાવ જલ્દી આવજો દેખું સબ ઉપર જ છે આવો મારો नीचे आए वो एक, नीचे आए वो एक, नीचे आए वो। नहीं आया
ऊपर है एक और ऊपर है ऑल डेड हाँ ऑल डेड पक्का हाँ भाई ऊपर था एक और है अरे ऑल डेड आपको मार दो फ्लेयर है लोग उड़ा दे अबे रुक जा मेरे को कहानी में देते हुए ये आदमी गंज के नीचे ऊपर है हाँ सारा चले ले एक नंबर भाई एमो नहीं है 8x भी है यहाँ ले ले फ्लेयर का दो एमो है मेरे पास एक हाँ 2 8x है इधर आजा हाँ मेरे पास 6x है हाँ 8x दे दे 4x आप 8x रुक लेके आता हूँ तेरे लिए। ऊपर कुछ है और मेरे को हाँ 7.62 है 5 7.62 बंदे मैंने बन जो और यहाँ ऊपर टावर पर चले गए रुक इधर आ जा रहा हूँ ना 5 चाहिए इधर है 50 उसके पहले 8x ड्रॉप किया मैंने पूरा फ्लेयर छोड़ रहा हूँ जाके दो हाँ छोड़ दे कोई बात नहीं रुक मैं देखो कवर देना आता हूँ 5 से लेता हूँ मैं देता हूँ फाइट है मुझे दी देता हूँ हमारे पास 170 है ऑनलाइन मैंने अभी अरे इसमें 117 है अरे भाई छोड़ दे इधर मैंने दूर जाके छोड़ दिया यार अब क्या करता है आ रही हो गयो एंड में जा रहे खत्म करी मैं बनने नहीं हुए बिजी मारा अबे बनने कंटेनर ना ऊपर ही होता हाँ ऊपर ही थे सही है इससे क्यों यार आपने ले एक ग्रीन सारे काम भी रखे ले मैं पेटी को क्या क्या पेटी लगी ना नीचे वाला आया और भाई सोना है तुम्हारे फसल नहीं सुना जा अरे 5.6 है आ जाओ यार आया स्टॉप कर नहीं जाता I got supplies. आने के दोनों ड्रॉप आ जाने बढ़िया कॉम्पेंसेटर चाहिए किसी को नहीं है मेरे बंदे 5.6 મળે તો કાપજો ને बाटली कॉम्पेंसेटर जो है અરે ડીપી ને આવે आने दो M249 रहेगा तो देना बस मैं दूसरा ऑफ कुछ ले नहीं रहा हूँ बस अबे सर पे मत लो यार મારા પાસે ગોળી આવી अरे मत ले मंडे सर माथा હા पर લઈ લે ને હું કાંઈ નથી કરતો બસ અટકાઈ ગયો છે બીજું કાંઈ નથી એ 5.56 લેવા દે યાર હવે 0 છે क्या भाई मतलब और इधर भी ओम है ले रहा हूँ रुक जा ओम का तो गोली दे भाई ये बाटली से लेने मेरे को હા ભાઈ મારા પાસે 10 આવ્યો છે बाटली खास बॉम्ब फेंके दे हट शॉट दे दादी તો હું અટકાઈ ગયો છું એટલે જ થઈ ગયો अबे मैं फेंक लो भाई हट यार એ બહાર નીકળી ગયો પછી હું ફેંકી દે બોમ્બ वाह મને ખબર હતી ને તું બહાર નીકળી ગયો અરે હવે આ શું આવે છે मेरे को तो लेने आ हाँ बस अबे ऑफ है भाई कोई ले लो ना ऑफ और किसको नहीं चाहिए M249 चाहिए मेरे को मालूम है M249 किधर है नाटी ने पहला ड्रॉप मांगा था अपना पहले ही M249 आता किधर है R98 કોણ છોડી मैं छोड़ी मैं भी छोड़ी क्या वाड़ी में छोड़ी હું મને સોલી લેવા જતો હતો રે 7. चलो भाई जाते हैं अभी क्या 7 में छोड़ी जो रास्ता में ત્રણે હું પાસે ઓમ છે बग्गी मड़े आगे 15 गोली तेरे पास कितने हाँ आगे बग्गी में तो रुक तो 9 तो दे 5 दे 5 એ 5.56 છે કે કોઈ પાસે मार पास मार के ले હવે જરાય હવે જરાય નથી मेरे पास મારા પાસે 180 है એક છે જ નહીં ખાલી તે અભી गोली છે કે તારી પાસે ए भाई बग्गी आई હા M24 નહીં એ પ્રેમ તેરે પાસ कितनी गोली है रे 5 એના દે દેખાઈ કે આપણા પાસે આવે છે હવે આ મારી ગેમ અટકાઈ ગઈ છે अबे क्या लैग हो रहा है यार કેવું લાગતું
शॉट है तो अबे एक बगी के लिए बंदा है, कितना तुम लोग वो कर रहे हो, गोली वेस्ट कर रहे हो एक बगी के लिए। माइंड हो करिए एक ज बगी છે પણ हाँ तो खुद ना वो तो ये कौन मारा ए तो बा प्रैक्टिस करो 6x डीबी में और हाँ वो जाओ वो फटे डैमेज किया उसको मैंने भाई। हेडशॉट मारे गेम क्या लैग हुआ मेरा देखा घंटे मन 7.6 को आप दिया ए बाटली મને ઓમદાર પાસે કેટલી ગોલી છે? કેટલી? 20 છે तो तू 5 दे दे मेरे को। अबे 19 है तेरे पास बंदा, 5 तो गाड़ी दे। ला तू भाई, जोन आ रहा है। लाइट में मत चाहिए जरूरत वैसे पड़ेगा बत्ती वाला में भागे हो तू भाई मेरे को चलन दे नंबर 2 ये बगी वाला क्या अगर हंसे तो हो तो क्लोज तू का बेस भाई तो काले आवा ना तो विनिंग में भी भाई पास का है मैं पे 10 बैंडेज के माथे के अंदर बॉम्ब भेज दिया जा रहा है निकल जाएगा अबे ऊपर क्यों रहा बात नहीं कहीं यहाँ ऊपर आ गया है ये जो ऊपर से खबर है गाड़ी बाटली क्या ऊपर चढ़ रही तो पेट्रोल चार्ज चढ़ा मत निकली अरे घूमी ना अरे क्या कितना स्केट भी मार रहा है स्केट में मारे थे बंदा नॉकआउट नहीं खाता बस अभी बूस्ट मत कर। एक काम कर जोन में वाला हाँ ठीक है बोलो तो भाई ये बगी वाला अरे ये रास्ता वाली के यार भाई फ्रेम ड्रॉप हो रहा है। बहुत हुआ वाली होती ये मेरे बाजू निकल जा रहे रोकने आओ अरे मत एक ही जोन में हो तो जोन में भाई नेक्स्ट जोन में बोल चल यार बहुत हेड की यार ये बंदो एग्जैक्ट एम पर आयो મેં હું તો ઝોનના અંદર આવું છું, પાછો ઝોનના પાછળ, ઝોનના અંદર આવું છું, પાછો ઝોનના પાછળ। मैंने हीलिंग ऑफ फर्स्ट एड आपने अबे अभी बड़ा पलटियों के लिए गाड़ी पलटियों के लिए इधर कुछ दिखा क्या दिखा स्पॉट बंदे किधर बे भाई डरा मत। माँ कसम ड्रॉप है इधर इधर Enemies ahead! ये घर में बंदा है कितने हैं? एक दिखा मेरे को बस एक दिखा भैया ठीक है हाँ यश ओपन में भागा था वो। और ये आ रहा है ठीक है अरे माफ किया told you bro I told you लूटेड ये बंदा शॉटगन कोई जो बंदा है बंदा फर्स्ट एड आपने अभी अबे ऊपर ये लैग इधर अबे अंजर से इधर हमारी गेम अबे हमारी गेम अबे बग्गी और मारा तो और ए गरमा बंदा अरे फटे डाउन छे गया हो गया फटे डाउन छे बोलो अबे गयो एक नंबर ए भाई आप बीजी स्कोर छे अरे यार एक जन रिवाइव करे अरे मौली छे मत जा। અને રિવાઇવ તો અરે માફ કિયા હું અંદર હું સેફ જ છું બંટા 1 મિનિટ પછી ઝોન સ્ટાર્ટ થશે ચલ ઓવર एक सेकंड पर क्या दी पड़े जा करने અરે ઓલા સામે વાળા घर थी ओवर है बेटा मैंने स्नाइपिंग इसके बाद और था बंटा है अरे भाई अबे मेरा लेवल 3 डैमेज हो गया सामने वाले घर से। हाँ वही घर वाला मेरा लेवल 3 डैमेज ओ भाई भाई वॉल ब्रेक करे जा कसम दी वॉल ब्रेक करे जा बाटलिया अरे बनता नहीं बाटली वॉल ब्रेक छे जल्दी आओ भाई वॉल ब्रेक छे आ ग्लिच वाले का रे भाग बे वॉल ब्रेक है भाई 100% वॉल ब्रेक छे એ બંને ફર્સ્ટ હવે તો આપ अरे लेने भाई भाई मन भी आप हाँ भाई बता ले लो गरीब ए जोन में चल भाई हेल्थ नहीं है। ले भाई एक ड्रॉप किया है मैंने और नहीं है मेरे पास और એ मार ઉપર હે साथ दो क्या फालतू में कब तक मांग रहा था नहीं आले बैंडल चारक छे मारे बजे बंटा है। 6 टू 1 गाड़ी निकाल एक जन गाड़ी निकाल यहाँ कर रहा हूँ एक को
આ કોઈ નતો આ अरे हट ना यार कौन है बीच में सोया मेरे ભાઈ હું તો સૂતો તો પહેલા અરે હટ ને યાર તું બાકી વચ્ચે આવ્યો भाई चल भाई चल निकाल गाड़ी निकाल नॉक एक गाड़ी निकाल एक नॉक है गाड़ी निकाल। क्या होता है भाई गाड़ी जो अरे माँ कसम भाई फटे पड़े છે ખતમ છે આપણે क्या खत्म है આપણે खत्म છે अब देखो लोग को स्नाइपिंग अबे जोन आ गया मैं निकल रहा हूँ जल्दी बैठो हेल्थ नहीं है मेरे पास આવ્યા નહીં ને બધા ગયા મુકેશ લોડ हाँ ये नीचे वाला ना भाई हाँ, नीचे। ये मेरे को भी कर अरे मैं चल दिया हेल्थ देख अभी मेरा इसलिए तो झूठ नहीं बोल रहा देख ले भाई किट दिया था तेरे को अबे भाई मैं यूज कर लिया मेरे को पड़ा होम का फटा અભી હું ડાયરેક્ટ ઝોન માં લઉં છું हाँ हाँ मैंने प्रेम छोड़ा हाँ एक तो बहुत यार भाई लाइव જોઈ લે બાટલી ઉતર જૂઠું નહીં બોલું જોઈ લે લાઈવ अबे तारी પાસે હેલ્થ છે મારી પાસે હેલ્થ પણ નથી બનતા है ઉભા રે પહેલા મને લાઈફ લઈ લેવા દે પછી હું આવું છું તારા માટે ઉભા हट मन छोड़ दे यार तू निकल जा तू मन ઉભા રે મને ઓલી ડાળસા મળી છે ઉભા રે બાટલી ઉભા રે ડાળસા મળી છે મને આવું છું लेना हो जाए બાટલી મને ડાળસા મળી છે ઉભા રે लेता हो ना लेता હિલિંગ લઈને આવ બીજું કાંઈ વાત લેતો હતો ભાઈ ખાલી હિલિંગ લઈને આવ બસ बहुत लैग हो પણ મસ્ત પોઝી હતી તું કિધર ગયા મને सोच रहा ઓકતા उसके बाद આટલી બે हूँ અરે બેટ ને હવે અરે બેટ ને ભાઈ તો ચૂતિયા મને શું બોલે हर्ष आवे છે પણ એક મિનિટ હવે પણ ઓલા પાસે ગાડી છે अबे एक बंदो बग्गी छोड़ी दे હા એક આ આપી દેજે ફટાફટ एक फर्स्ट एड बना भी दे बस બીજું કાંઈ देख નહીં देख देख ઘરમાં ચાલ तू किधर है સેન્ડવિચ પહેલું મજબૂત સેન્ડવિચ પહેલું अबे ये बंदे ने गाड़ी में ये देख અરે મારે નંબર 2 नाचा छोड़ा है मेरे को उठा पर मेरे को उठा મજબૂત સેન્ડવિચ પહેલું ભાઈ ऊपर कर दे ना इधर ये वाला अरे यार क्या ड्राइव गाड़ी મજા બ્રો ये मुझे आओ क्या हो बाकी क्या नहीं अबे टोका શું સ્કેટ વીડ શું મારે એ બંડા સ્કેટ વેટ મારે સ્કેટ में बार 3 लोग एक ही बच्चों को भाई इधर कसम से रहते हैं भाई ये बनता है मैंने कोई हेल्थ की डब बाकी एक हेल्थ की डब क्या क्यों देख इधर बन गए अरे यार किल चुराला बनता है ए क्या भाई और उधर तो શું કરે છે ये वो नॉक कैसे नहीं हुआ यार मूव करे जी अरे नहीं बंदा निकला अजी से बड़ा रॉयल पास खत्म एक नहीं मुझे खरगोश वाला कपड़ा था खबर है ये खरगोश छोड़ बंदे है और क्या चाणा चालो को आलो को कोई ना कोई रश कर दे पक्का मारा ना सबको मैं मेरे को हेलमेट उतार दे हेलमेट नहीं है तुम लोग ना ऐसे भी सबके चक्कर खोले हेलमेट मार के अबे ये क्या वाह मेरा बेटा वाह तुम लोग बोले सब मर गए सब मेरे को मालूम था ये लोग बंदे बाकी है લેટું છું યો બાટલી જલ્દી આવો લાઈફ નથી હવે બાટલી ફટફટ લાઈફ જાય છે अभी जल्दी आ अभी क्या चाहिए अरे इधर ही हूँ जल्दी आ फटफट लाइफ रुकना हर्ष आराम कर अरे फटफट लाइफ जा रहा है देख इधर है वो तो है आज तू नॉक कहीं तो बच गया देख अबे भाई बे बंदा निकला हमारी तरफ क्या हम तो फोन ना लेती हमारी पास मैं हेल्थ दे दो कोई हेल्थ दे दो मेरे को Enemies ahead. हील करवा दे बाकी हाँ बे बाटली आ जाइए कौन का गोली है इसमें दे दो
किनी ओम ओम मारी पास से ओम मड़ी गया ये प्रेम इसमें गोली है ले ले किधर किधर ये रही देखिए मैं जिधर सोया उधर से ले ले 5.5 की जॉब कर रहा हूँ ए चिकन ने पाकू डाले हां चिकन ने पाकू अरे किल ओ भाई कौन दिया हमारा किल जो खाली कितना है 7 प्रेम तेरा कितना 7 7 देखा जो हेड देखा मुझे फ्राई कर क्या हर्ष मेरे को 5-5-6 है यार पड़ी है सीधा 3 जना बाकी है तो मैं कर क्या नहीं 3 आपको एक सामने ड्रॉप है अपने लिए अबे बाटली क्या बनता है 200 मीटर दूर भागेगी तू बाटली खा जा उधर ही हो रहा मारा ये अभी मार्क करी ना मारने मंडे अरे मैं नदी चलाई Enemies ahead! किधर प्रेम मार दिया एक ही बंदा था बाना उसमें बंदे कौन से बानाऊ अरे वो तू सो अबे बाटली मत जाता बंदा छे इधर बंदे ये क्या लाया Enemies ahead! आजा लोडिंग आवे अरे आजो भाई प्रेम कपड़े थे बैटमैन गैंग रॉक बटली नहीं जाए एक अबे उन लोग ही बाकी है 3 जन हाँ बट मेरे को कंफर्म नहीं है ना वो लोग है उधर में गाड़ी खड़ा है बस जोन का एडवांटेज है अपने पास और वहीं पे मने पड़ी बंद को देखा अरे ओ फक जीजी मारे बिना जीजी सही लाठी क्या मारे है भाई अबे ये रहा एक बंदा मेरे इधर ये कौन है